अरे दीदी ये क्यों गिर रही हो मेरे ऊपर? ये क्या दीदी, तुमने देखना मेरी कैसी हालत कर दी है। मैं तो तुमने पूरा जमा दिया। लाइक और सब्सक्राइब कर दो, क्या पता दीदी मुझे बाहर निकाल ले। दीदी अब तो छोड़ दो, अब तो इन्होंने लाइक और सब्सक्राइब कर दी मेरी वीडियो। दीदी छोड़ दो मुझे, ये क्या कर रही हो मेरे ऊपर? तुम ये क्या लगा रही हो? कोई बचाओ मुझे, कोई बचाओ, ये क्या भेज रही हो मुझे? निकाल तो लिया, मैं पूरा जला दिया। दीदी आपने देखने कैसी हालत कर दी मेरी। दीदी मुझे खाओ मत, मुझे दोबारा से गुफा में भेज दोगी। ये लो मैं गुफा में भेज ही दिया। मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकलना है, बाहर निकलना है मुझे। अब तो निकाल दो मुझे। इतनी देर बाद मैं निकाल दो दिया, पानी में भी छोड़ा पर जब भी।